बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम है ख्वाजा मोहम्मद उमर और आप देख रहे हैं बाइक मेट्रिक है। सो जेंटलमैन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ यूनाइटेड ऑटोज़ पे एंड दिस वीडियो इज़ पावर्ड बाय यूनाइटेड ऑटोज़ रावलपिंडी। द मशीन दैट यू आर लुकिंग एट राइट नाउ बिहाइंड मी, ये फास्टेस्ट एंड मेनेस्ट मशीन है इस वक्त। दिस इज़ BMW 1000RR। ये फास्टेस्ट तो है ही, इसकी एक और खूबी भी है जो कि मैं दिखाना चाहूँगा डेफिनेटली आपको, बल्कि सुनवाना भी चाहूँगा। स्टार्ट हम इसकी साउंड से करेंगे। उसके बाद एक बड़ा दिलचस्प कमेंट मैंने पढ़ा था, GS XR का रिव्यू कर रहा था, तो उसमें नीचे किसी ने लिखा हुआ था कि हैवी बाइक की साउंड मैटर नहीं करती, उसकी परफॉर्मेंस मैटर करती है रोड पे कि वो चलता कैसा है। ऑफ कोर्स हैवी बाइक है, फास्टेस्ट होना ही चाहिए उसे। तो अभी फ़िलहाल परफॉर्मेंस आपको टेस्ट राइड में नहीं दिखा पाऊँगा। मैं शायद एक दो वीडियो पहले भी मैंने आपसे जिक्र किया था कि मरी रोड इज़ टू बिजी फॉर दिस एंड फॉर दिस काइंड ऑफ मशीन विच इज़ एक्चुअली फास्टेस्ट मशीन ऑन रोड। और अगर इसका कंपैरिजन किया जाए, कुछ अर्सा पहले मैंने निंजा 1400 का रिव्यू किया था, तो उसको और इसको कंपेयर करें, ये है 1000 सीसी और वो 1400 सीसी। जो इनिशियल टॉर्क है, पिक जैसे हम कहते हैं, बहुत पीछे छोड़ जाता है ये 1000 होने के बावजूद उसको। तो ये क्लियर इंडिकेटर है कि दिस इज़ वन पावरफुल मशीन। लॉन्ग रन में वो आगे निकल जाता है, लेकिन जो इनिशियल पिक होता है, टॉर्क होता है, वो बहुत ज़्यादा है इसमें। चलिए आपका कीमती टाइम वेस्ट नहीं करते, इस बाइक के बारे में हम तमाम डिटेल में आपको बताऊंगा कि क्या क्या चीज़ें, लेकिन हम पहले साउंड सुनेंगे। मेरी वाली बात है, पहले साउंड सुनेंगे, उसके बाद हम इसमें जो पार्ट्स और आफ्टर मार्केट चीज़ें इसमें लगी हैं उस बारे में बात करेंगे। एट द एंड आई विल लेट यू नो अबाउट द प्राइस, आस्किंग प्राइस, के इसकी प्राइस क्या डिमांड की जा रही है। फिर अगर आपको फिजिबल लगता है तो आप यूनाइटेड ऑटोज़ पे आके ये खरीद सकते हैं। स्टार्ट करते हैं इसकी साउंड से। थोड़ा सा आइडलिंग साउंड सुन लें, इसकी आइडलिंग साउंड। अब रैप करके देखते हैं इसे। बैकफायर, God, it is loud, way too loud. ओके, ब्रॉक्स का इसमें एग्जॉस्ट लगा हुआ है और साउंड आपने सुन ली, 1000 सीसी है। बाहर से लोग देख रहे हैं अभी अंदर की क्या कौन सी मशीन स्टार्ट हुई है। एनीवेज, बढ़ते हैं इसके कंप्लीट रिव्यू की जानिब। फ्रॉम फ्रंट बम्पर टू टेल हम देखते हैं कि इसमें क्या क्या चीज़ें इंस्टॉल की गई हैं। स्टे ट्यून्ड फॉर द प्राइस। थैंक यू, लेट्स स्टार्ट इट। सो गाइस, दिस इज़ BMW 1000RR। अपनी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। दिस इज़ 2010 मॉडल और 18 रजिस्टर्ड है इस्लामाबाद। और प्राइस डेफिनेटली आई लेट यू नो एट द एंड। फ्रंट पे हमारे पास आ जाती हैं डुअल डिस्क्स है और डुअल पिस्टन कैलिपर, इसमें दो अदर ब्रेम्बो ब्रेक्स लगी हुई हैं जैसा कि आप देख सकते हैं। इसकी मेन USB जो है वो है इसका, जो इसके ऊपर कार्बन फाइबर का इस्तेमाल किया गया है जैसा कि आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। बहुत ज़्यादा कार्बन फाइबर इसमें यूज़ किया गया है एंड इट लुक्स ऑसम। इसकी कलर कॉम्बिनेशन के साथ इट फिट्स इन वेल, इट सिट्स इन वेल। बहुत ही खूबसूरत लग रहा है ये बाइक, आप जैसा कि अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। आप में से किस किस का फेवरेट कलर ब्लैक है बाइक्स में या कार्स में? डू लेट मी नो इन द कमेंट बॉक्स, और लोगों को भी पता चले कि आपका टेस्ट कैसा है कलर के मामले में। बढ़ते हैं इस बाइक की मज़ीद चीज़ें देखते हैं। सो ब्रोक्स का एग्जॉस्ट आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे, जिससे अभी फिनोमिनल किस्म की साउंड आपने सुनी। अभी तक मेरे कानों में सीटियाँ बज रही हैं। साउंड इज़ डेफिनेटली ग्रेट कमिंग आउट ऑफ 1000 सीसी इंजन। सो गाइस, अगर इंजन की बात की जाए तो 999 सीसी इसका लिक्विड कूल 16 वॉल्व इनलाइन 4 इंजन है। पावर जो ये प्रोड्यूस करता है 190 bhp एट 1300 rpm प्रोड्यूस करता है। और गाइस, अगर इसके टॉर्क की बात की जाए तो 82.5 फीट पाउंड टॉर्क प्रोड्यूस करता है 9750 rpm पर। अगर इसके ओवरऑल वेट की बात की जाए तो काफ़ी बड़ा बाइक है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसका जो कर्ब वेट है वो 204 किलोग्राम है, 204 kg इसका ड्राई वेट है।
ये जो टैंक आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, इसके अगर फ्यूल कैपेसिटी की बात की जाए तो 17.5 लीटर तक ये स्टोर कर सकता है। राइडर सीट की बात की जाए तो काफ़ी नरम सीट है और आप इसकी फ्यूल टैंक देख सकते हैं, बहुत बड़ा फ्यूल टैंक है ये और काफ़ी उभरा हुआ है। इसी के लिए ताकि आपके चेस्ट और बेली इस पे टच ना हो तो इस पे यहाँ पे टैंक बैग एक्स्ट्रा आफ्टर मार्केट यहाँ पे लगाया हुआ, ताकि इसके पेंट को आपका ज़िपर या जीन्स की ज़िप इसे नुकसान ना पहुँचा सके, इसलिए पेंट को बचाने के लिए यहाँ पे इन्होंने टैंक पैड लगाया हुआ है। टेल पे आप इस वक्त यहाँ पे एक अदद काउल देख रहे हैं, लेकिन पैसेंजर सीट इसमें अवेलेबल नहीं है, लेकिन अगर आप लगाना चाहते हैं तो आप लगा सकते हैं। ये काउल हटा के सीट लग जाएगी, लेकिन उसका मकसद कोई नहीं होगा क्योंकि ये बाइक अकेले राइड करने के लिए होते हैं, एंजॉय करने के लिए। पैसेंजर बैठा के इट इज़ गोइंग टू बी रियली डेंजरस फॉर द पिलियन। सो गाइज़, अगर इस बाइक की प्राइस की बात की जाए तो आस्किंग प्राइस है 14,50,000 रुपये। 14,50,000 rupees is the asking price, and you can attain this bike from United Autos Rawalpindi। आप यहाँ पे आएँ, बाइक चेक करें, if feasible आप टेस्ट राइड ले लें इसकी, और you can buy this bike from here। Thank you so very much for watching this video। कमेंट बॉक्स में आपने ज़रूर बताना है कि आपको ये बाइक कैसा लगा और स्पेशली इसकी साउंड कैसी लगी। Do let me know in the comment box। Thank you so very much for watching this video। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। बाइकमेट पीके को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर यू सब्सक्राइब द चैनल बिफोर यू गो। अल्लाह हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम।